एक्सप्रेशंस आर लिटल कॉम्प्लिकेटेड इन द फॉर्म दैट दे आर इन फ्रैक्शन. यू हैव टू मेक देम विदाउट फ्रैक्शन फर्स्ट ऑफ ऑल, दैट इज कॉल्ड लीनियर इक्वेशन. ठीक नहीं है, यू सी द इक्वेशंस इन द फॉर्म 5x प्लस 2 इज इक्वल टू 6x माइनस 7, समथिंग लाइक दैट, इन विच डिनोमिनेटर इज नॉट देयर. वॉट एवर क्वेश्चन यू सी इन दिस चैप्टर, वी कन्वर्ट इट इन टू लीनियर इक्वेशन. सच टाइप ऑफ इक्वेशन आर कॉल्ड लीनियर इक्वेशन. वॉट डू यू ऑब्जर्व इन लीनियर इक्वेशन? देर इज इक्वालिटी साइन बिकॉज दिस इज इक्वेशन. Excuse me, ma'am. यस Actually, मैडम. the days of these three sections will have lunch now. Actually, they were having meeting with the headmistress, ma'am. They came now only in the class. All right. Till what time, ma'am? Only within the 10 minutes they'll have. All They are right. in No room problem. now only. Sure. No problem, ma'am. Please let me know after 10 minutes when to join. Okay, ma'am. Thank you. Section, can you open the video, beta? I want to see you. Yeah, I was telling you, beta, linear equation chapter is just like your simple equation chapter, which you read in 7th class. Very similar to that. Can anyone tell me what do you learn in simple equation chapter? Okay, Do you remember what all you did in that? Simple equation is of this form, you remember? It is of this form, 3x plus 2 is equal to minus 9 or something like that. This is a simple equation. You studied in 7th class, you used to solve it, you used to find the value of x in that. Okay, that was very simple. You used to transport the given number on the other side, then you used to find the variable by transposition, dividing, subtracting, whatever. You knew it. You have already done. Linear equation is similar to that. Only thing is, there are so many values who contain variable, and there are so many numbers who are without variables. They are in fraction form, they are in denominator, numerator. You have to convert them into linear form first of all. Linear form means this form. You have to bring every question in this form, then you will start solving it. Whatever question comes in 8th class, they are a little complicated. Okay, there are a few questions in your module also. We have picked only peculiar questions which require little effort. Aurobindo section, please look straight, all of you. Yeah. Now, linear equation may, one thing is very important, power of variable is always one, that you know. And if it is not in linear form, you have to convert it into linear, first of all, by multiplying, by dividing, whatever we require according to the question. So, since we are doing this chapter for the first time, you are doing it with me for the first time, I would like to do assertion reason first of all, so that we can discuss the important points regarding this chapter. Concept of this chapter will be clear by doing this assertion reason. Right? Then we'll start the solving of other questions. Assertion reason we are going to do. Question number one. In an equation, the values of the expression on the left-hand side and right-hand side are equal for certain values of the variable. That you know, equality sign tells us the left-hand side is equal to right-hand side. That is true. These values are the solutions of the equation. What do you understand by this assertion? Read the statement once more. They say ki if we have a linear equation of this form, I'm writing this once more. You can see equality sign in between. They are saying in an equation, the values of the expression on the left-hand side and on the right-hand side are equal to one another.
Yes, you know they are equal. These values are the solutions of the equations. These values, whatever value you find for x, that will be the solution of the equation. Is it true? The values of the solu are the solutions of the equation. What do you mean by value? If I say, if find the value, if I give this equation, I say find the value of x, or I say solve this linear equation. What do you mean by that? You will find the value of x. Solving means you are finding the value of x. So is this the solution of the equation? Who say true? Raise your hand. If you agree this is true, the value of x will give you the solution. I can't see the glass. Let me settle it down. Now it is fine. Yes. Yeah, that's good. That's good. I can see so many hands. So this statement is true. Can anyone tell me what is the solution? What do you mean by solution of this equation? What do you understand by this? If I say x is equal to 9, is the solution of this equation. What do you mean by that? What do you understand? Alexander section, yes. Badadu Jaldi say very good. The boys who are sitting at the front, put on video, audio. I can see more hands in other sections also. Aurobindo section, beta, I can't see you. Let me settle it down. Till the time Alexander section, these children, can you tell me what do you mean by a solution of an equation? Solution of the equation is the value of the variable in the question. Like here variable is x. Of course, of course. Value of x will tell you the solution. If I say key value of x is 9, you will say solution of the equation is 9. Okay. So this assertion is true. Let me write it once more. Assertion is true. Let us read the reason also. Question number one. Reason is they are saying in an equation, variables cannot be transported from one side of the equation to the other. Variables cannot be transported. मैं एक इक्वेशन यहाँ पे लिख के रखती हूँ so that you can see it again and again, so that you can judge it, you can visualize कि what is happening in an linear equation, what is happening in an equation. They are saying you cannot transport variable from one side to the other. Is it true? No, you can. You have to. Otherwise, you won't be able to solve it. You have to do like this. You know it. Simple equation may be kiya tha in 7th class. So this will be C. Reason is false. Right? So this is giving you C option. Question number two. Assertion. To find the solution to an equation, we perform the same mathematical operation on both sides of the equation, so that the balance between LHS and RHS is not disturbed. Who agree this is true? Raise your hand. Okay, let me revise it once. Beta, in 7th class, when you did simple equation chapter, when the definition of equation was told to you, ki equation hoti kya hai? 6th class mein aapne padha algebraic expression. Okay, you were told that 5x plus 2 itself is an algebraic expression. Ye bataya gaya tha aapko. Theek hai. And when you came in 7th class, it was told to you that we can write it as this is equal to 0. Iska name change ho gaya. It came out to be an equation. Iska naam ho gaya equation. Why equation? Name kyun change ho gaya? Because equality sign has come in between and you can find its solution. How? By transposing the numbers. You learned this in 7th class. Right? So, this is an equation. They are saying to find the solution to an equation, we perform the same mathematical operation on both sides. Means, to some children who are not good, so good in maths,
We tell them the easiest method of solving it. How? We say that if you want to cancel 2 from here, you subtract 2 from both sides. We used to say like this. If you do like this, then 2 will be gone from here. You can write it like this. 0 minus 2, minus 2, and you will be writing x is equal to minus 2 by 5. So what we did here, यहाँ पे हमने क्या किया? We took the same operation on both sides. Minus 2 को दोनों साइड पे हमने यूज किया, so that we operated on this one. We took the variable separate. Variable was left alone. Anybody remembers कि आपने प्रोसेस किया होगा सिक्स में? सिक्स में सेवन में बताया जाता है कि डू द सेम थिंग ऑन बोथ साइड्स टू कीप द बैलेंस. इफ यू आर सब्ट्रैक्टिंग टू फ्रॉम दिस साइड, डू फ्रॉम दिस साइड ऑल्सो. इफ यू आर एडिंग समथिंग ऑन द लेफ्ट साइड, एड द सेम थिंग ऑन द राइट साइड ऑल्सो. सो वॉट इज हैपनिंग, सेम थिंग इज डन ऑन बोथ साइड टू कीप द बैलेंस बिटवीन द लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड. सो इज दिस ट्रू? रेज योर हैंड, डू यू अग्री? No doubt, no doubt. Yes, this is true. Reason: a linear equation cannot have any rational number at its solution. What a rational number? Do you remember? You did this chapter long time back before holidays. What a rational number? Who will tell me? Arshman, Aristotle section. What are rational numbers? What do you understand? What type of examples you see in that? Rational numbers are numbers that can be written in the form of p upon q, where q cannot be equal to Yes, you have told the perfect definition. Can you give me any example? zero. Like 2/5. 2/5. One more. 2/5 is fraction also, है ना? Can you give Yes. me any example which is only rational, not fraction? Fractional number? Zero Only point. -3/2. minus 3 upon 2, minus 4 upon 5. When negative sign comes, just like here, when negative sign comes, we say this is rational. When it is positive, we can call it fraction also, we can call it rational also. That's good. Sit down. You remember everything. This was done before holidays, I know. Rational number, don't forget it, you will be using in next classes also. Whatever you have learnt in 8th class, preserve these all notes, books, your everything, formulas, list of key points, whatever you are doing in this class, please preserve it for next classes. Okay, you are all good children. You will never forget them. Quickly, you can open the notebook and revise everything from there. So, this should be true or false reason. They are saying, it cannot have any rational number as a solution. Who say false? Raise your hand. Who have understood this is false? Yes. It is first is true, second is false. Again, there is a C option. We have a logic behind everything, you know. We are not just writing yes, true, false, this, that. We are not learning them. We are judging them nicely by verification, by taking examples from your previous knowledge. Right. Third question, beta. If 9 is added to a number, it becomes 25. This statement in the form of an equation is x plus 9 is equal to 25. So simple. Seventh class ka question hai ye aapka. Let me write down here. Question number 3. Assertion is true. You know it. Seventh mein aapne convert kiya tha. Statements ko aapne equation ke form mein likha tha. X plus 9 is equal to 25. Reason: linear equations can have only natural numbers as their solutions. Only natural numbers. Only natural, they are saying. Is it true? Divyanshi, Alessandro section. If it is true, please tell me the reason. If false, then also tell me the reason.
Ma'am, it's false as we can say that x can be of negative value also. Yeah, it can be negative, it could be zero, it could be fraction. They are not only natural, but that's great. Reason is false. You know it, what are natural numbers? So, एक एक वर्ड को यू हैव टू फोकस वेरी वेरी केयरफुली. एक एक वर्ड इज गिविंग यू डिस्कशन, यू नो. वेरी मीनिंगफुल सेंटेंसेस आर देयर. यू हैव टू रीड वेरी वेरी केयरफुली टू टाइम्स एट लीस्ट बिफोर राइटिंग द आंसर. क्वेश्चन नंबर फोर. क्वेश्चन नंबर फोर असर्शन. यू कैन सी टू सॉल्व द इक्वेशन, इक्वेशन इज गिवन टू यू. वी नीड टू मल्टीप्लाई बोथ साइड्स ऑफ द इक्वेशन विद सिक्स. थोड़ी सी कैलकुलेशन करके देखो. दिस इज नॉट एन ओरल क्वेश्चन. थोड़ी सी कैलकुलेशन लिख के देखो जरा. डज इट हैपन? लेट अस राइट द इक्वेशन हियर. आई एम ऑल्सो राइटिंग. अपॉन थ्री माइनस टू इज इक्वल टू एक्स प्लस सेवन बाय सिक्स. वी नीड टू मल्टीप्लाई बोथ साइड्स ऑफ द इक्वेशन विद सिक्स. इमीडिएटली देखते सार तो नहीं पता चल रहा, इमीडिएटली तो नहीं पता चल रहा कि सिक्स से करेंगे कि नहीं. थोड़े से एक दो स्टेप करके देखते हैं बिकॉज दिस इज अ क्वेश्चन ओनली. सो व्हाट यू वांट टू डू, सपोज आपको ये क्वेश्चन आया, सॉल्व करना है, हाउ वुड यू स्टार्ट? First of all, you will take the LCM. First process is taking the LCM because these are fractions on both sides. You will be doing it this way. You will be writing it as 5x minus 2 minus 6. It is like this. Is equal to x plus 7 by 6. अगर आपको ये सॉल्व करनी आ जाए लीनियर इक्वेशन, यू विल बी डूइंग लाइक दिस. फर्स्ट स्टेप आपका यही होगा. एलसीएम लेके कंबाइन करोगे. Then, generally, what do you do? 5x minus 8 will be by 3 is equal to x plus 7 by 6. ठीक है, आपकी लीनियर इक्वेशन की फॉर्म में वो ट्रांसफर होने वाली है एंड द टर्म्स विच वर एक्सपेंडेड स्लोली स्लोली वो अभी कंपाइल होने लगे हैं. शॉर्ट फॉर्म में आपकी इक्वेशन बनने वाली है. ओके, नाउ थिंग इज इफ आई मल्टीप्लाई इट ऑन बोथ साइड, बिकॉज दे सेड कि यू हैव टू मल्टीप्लाई इट ऑन बोथ साइड, सो आई वॉन्ट टू चेक कि वेदर वी कैन मल्टीप्लाई ऑन बोथ साइड बाय सिक्स और नॉट. लेट मी सी. एक्स प्लस सेवन बाय सिक्स. आई हैव मल्टीप्लाइड बाय सिक्स ऑन बोथ साइड. आई हैव टेकन दिस सिक्स ऑन बोथ साइड. आई वॉन्ट टू सी कि मेरा पर्पज सॉल्व होता है कि नहीं. वॉट इज माई पर्पज? माई पर्पज इज टू मेक इट लीनियर. माई पर्पज इज टू इरेडिकेट यू नो द डिनोमिनेटर. डिनोमिनेटर को मेरे को हटाना है वहां से. सो वॉट आई डिड, आई मल्टीप्लाई बाय सिक्स ऑन बोथ साइड. सो वॉट आई गॉट हियर टू 5x माइनस 8 इज इक्वल टू एक्स प्लस 7. माई पर्पज इज सॉल्व हियर और नॉट? डिनोमिनेटर हैज गॉन. ओके, अदरवाइज बेटा, अदरवाइज आपका जो क्वेश्चन आता है, व्हाट डू यू डू? हाउ डू यू सॉल्व? यू जस्ट क्रॉस मल्टीप्लाई एंड मेक इट लीनियर. यू फॉलो दिस मेथड ना फॉर सॉल्विंग इन जो आपने एनसीईआरटी में क्वेश्चंस किए हैं. यू फॉलो दिस मेथड बाय क्रॉस मल्टीप्लाई एंड यू मेक इट लीनियर. प्लीज रेज योर हैंड. डोंट वरी, यू विल बी फॉलोइंग द सेम मेथड. वेरी गुड. बट दिस क्वेश्चन इज लाइक दैट. दिस असर्शन में दे आर आस्किंग की मल्टीप्लाई बाय सिक्स ऑन बोथ साइड्स. Let us try. So we tried it and we found yes, on multiplying by 6 on both sides, we got it as linear equation. Our purpose is solved. So this will be true. You can write down these 3-4 steps to copy down ki yes, we cannot make it false. Although ye aap ye method hi follow kar rahe ho, whatever they have written, but we cannot make it false. Right? So aapki linear equation ban chuki hai and later you can solve it. यू हैव टू रीच टिल हेयर. अल्टीमेटली मेथड आप कोई भी फॉलो करो, राइट? एसोसिएशन विल बी ट्रू. यू कैन राइट द एक्सप्लेनेशन. रीजन इज इट्स अ लॉन्ग सेंटेंस. आई एम रीडिंग टू टाइम्स. ऑकेजनली द एक्सप्रेशन फॉर्मिंग इक्वेशंस हैव टू बी सिंप्लीफाइड. यस, वी सिंप्लीफाई. जो भी हमें क्वेश्चन दिया होता है कॉम्प्लिकेट वे में दिया होता है, वी सिंप्लीफाई. पहले उसको
करेक्ट वे में लाने की कोशिश करते हैं. वी हैव टू मेक इट इनटू लीनियर, देन ओनली वी विल स्टार्ट आवर वर्क. ठीक है. ओकेजनली द एक्सप्रेशंस फॉर्मिंग द इक्वेशंस हैव टू बी सिंप्लीफाइड बिफोर वी कैन सॉल्व देम बाय यूजिंग बाय यूजुअल मेथड्स. यस यू नो वी कन्वर्ट इट इनटू सिंपल फॉर्म. सम इक्वेशंस में नॉट इवन बी लीनियर टू बिगिन विद. यस दिस इज नॉट लीनियर बिगिन विद. दिस क्वेश्चन वॉज नॉट लीनियर but they can be brought to a linear form by multiplying both sides of the equation by a suitable expression. Yes, we do it. This question is little complicated. Okay, you can put star for revision later. You can do. You know, sometimes assertion reason are very simple, but they ये आपको पता चल जाता है true या false है. इसपे थोड़ी सी आपकी knowledge apply हो रही है कि there is a explanation over here. Whatever they are saying. So what it should be? A, B, C, what? Can you tell me? Is this true? Fourth. Assertion to aapka true tha. Reason is true or false? What should I write here? Who said true? Raise your hand. Confirm the answer. That's great. Both are true and A option is there because both are related. Whatever example they have given in assertion, same thing they are explaining in reason also. Please revise this once more at home, especially fourth question. Okay. Let us start now MCQ. Solve karne wale questions hai ye. MCQ questions. Copy down the question first. First question is given that -6p -9/3, so many negatives are there, be careful, is equal to 2p + 9/5. We have to find the value of p. Nicely, in good handwriting, little far off so that you can see the signs carefully, you can see the numbers carefully, right? Write neatly the question so that बार बार हमें वर्कशीट ना उठानी पड़े देखने के लिए. We have to do this question by full concentration. Okay, the method you have learned already is just cross multiply. Start doing. I am also doing here. You can check it after doing. Seriously, do it yourself. We are taking 5 on the other side. We are taking 3 on the other side. Our purpose is to remove the denominator. It looks like linear now. But before solving, we have to open the bracket, you know. Keep doing yourself. Then check from the board. Take care of negative sign. 45 is equal to 6p + 27. At every step it is simplified. In first step denominator has gone, in second step bracket has gone. Now bring the variables together. 30p - 6p, 27 + 45. Keep lipsing. Mind में बोलते रहो. Because sign will is to be written very very carefully. Sign wrong हो गया तो पूरा question will be wrong. Yes, do it. One more step is there, then p will be there. I'm going to call the name. Any doubt you can ask me. We have taken 5 on the other side. Any doubt beta you can stand and ask. LS intersection, any doubt? Okay, I can see many hands. We have solved it. Is the option B
minus 2. Yes, all right. P is equal to minus 2. You know how to solve, how to transpose, how to take the number on the other side. I'm writing in rough for your just revision. Okay, left hand side and right hand side, when we do transposition, you should know that multiplication sign becomes division, division becomes multiplication, plus becomes negative, and negative becomes positive when we do transposition. This rule is to be followed every time in every question. You can write for your own knowledge, although you are applying it already. But we don't want to take any chance to make it wrong. Okay, second question, beta. You can write this in exam also. You can write. You know, this is a trick. There are a few tricks to score good marks. कि whenever your exam starts ना, जो जो आपके mind में important formulas हैं, quickly उनको rough में लिख लिया करो before you start the question paper. Because from home you have come so prepared by learning so many formulas, so many tricks, so many questions, some tricky questions are there. Sometimes your exam में भूल जाते हैं. In rough column you can quickly write down in the answer sheet also. Because rough work is not checked by a teacher. Okay, that is for your own that remembrance, own understanding. कि जब क्वेश्चन में यूज करना होगा तो मैं जल्दी से फॉर्मूला देख लूंगी. फाइन. सेकंड क्वेश्चन बेटा. सेकंड क्वेश्चन इज वेरी सिंपल. डू इट. इट विल मेक यू परफेक्ट. यू हैव टू प्रैक्टिस. डू यू नो 4x, this is 4x, this is 2. Can you write it 2 upon 1 so that mistake na ho jaye koi? To avoid any mistake, write it in fraction form 2 upon 1. Beginning we know, everybody knows. To convert it into linear, we will cross multiply. Simple calculation, very small question. Answer should be x is equal to minus 2. Who have found, they can raise their hands. Minus 2. This was of 2 marks only. Bahut chota sa question tha. That's great. That's great. Good. You can mark it. B option, minus 2. This was of 2 marks. Very small question. Third question. Third is x by 3 plus x by 2 is equal to 5. It seems to be little different than other questions. Two fractional numbers with x. Aurobindo section, Gursimrat, please come forward. Give an idea how would you start it? Yes. What comes in your mind? How should we start? First step, what should we do? मैम एलसीएम सर LCM, yes. 6 will be the LCM. जल्दी से बता दो ऊपर क्या आएगा? 2x Many children are speaking, है ना? At the back, I know. It's okay. You know it. Please continue. Go back. Good, beta. Taking the first step, if your beginning is right, of course you will reach till the correct answer. Of course. That's why I asked you how will you start it. Then go ahead. Same variable. Very small numbers. फॉलो फुल स्टेप्स ताकि आपकी गलती ना हो. डोंट रश टू द आंसर.
आंसर अपने आप आ जाएगा. कीप राइटिंग. You want to win. You want to know the correct option. Who are doing it seriously? They will reach at option A. Who have reached till A? A option. Who are getting x is equal to 6? So nice. Come to fourth question. If anybody has any problem, please stand and ask. Okay? We are doing it a little faster. Abhi chote chote questions the. Very, very important question for 8th class, especially because 8th class mein such question come. This is not a simple question. Do it carefully. 3t minus t minus 2 upon 3. Put the signs very, very carefully. कि कौन सा साइन बाहर है और कौन सा एक्सप्रेशन में है. कीप अ डिस्टेंस बिटवीन दैम सो दैट यू कैन यूज इट राइटली. टी माइनस 1/4. आई सजेस्ट राइट डाउन व्हाट वन बिलो द नंबर्स विच आर अलोन so that you see them in the fraction form. I want to write it once more. It is 3t by 1 minus t minus 2 upon 3 is equal to 4 by 1 is minus t minus 1 upon 4. I'm writing it once more. One thing more I want to tell you here in the beginning, please put your own bracket to segregate although you see that negative is outside, but putting a bracket will make it more clear. Put your own bracket. The t minus 2 are together, t minus 1 is together. Now you follow. Next steps. Take the LCM on both sides. You can do with me. Who know it, they can continue. You know T is on the both sides. Variable is on both sides. And we cannot transpose it kyunki bahut kuch hai isme. Bracket bhi hai. So let us take the LCM first. Okay. So I can take it as 3. It will be 90 minus t minus 3. I'm not removing the bracket till now. Because at a time we are doing one thing in one step. क्योंकि जब कुछ जब आप सब कुछ एक ही स्टेप में करना चाहते हो ना, it make mistake. Right? I'm not looking at bracket. I'm looking at only my LCM. Right? 16 minus t minus 1. I am simplifying it. Now you can open the bracket at the next step. 90 minus t plus 2 upon 3. Although I can transfer 3 on the other side, I have to transfer 3 on the other side, but I am not doing now. I am focusing on opening the bracket. 16 minus t plus 1 upon 4. Because I want whatever step we are doing now, it should be correct. Simplify 8t minus plus 2 upon 3 is equal to 16 minus, this will be 17. T is only 1 here, no variable. So it will be 17 minus t upon 4. The children who are doing with me, raise your hand. Who are doing by full understanding. Very good. This is very, very important question I have marked here already. And this is of 4 marks or 3 marks, not less than that.
लॉट ऑफ एफर्ट इज पुटिंग इन दिस क्वेश्चन, बहुत कुछ करने वाला है और कहीं भी आप फॉल कर सकते हैं, यू नो छोटी सी आपकी गलती हुई नहीं एंड यू विल बी मेकिंग अ बिग मिस्टेक. नाउ इट इज फाइन, एवरीथिंग इज वेरी क्लियर इन फ्रंट ऑफ यू. नाउ यू कैन क्रॉस मल्टीप्लाई. इट इज काइंड ऑफ द सेम क्वेश्चन विच वी डिड, वेरी इंपॉर्टेंट वर्क वी हैव डन इन दो स्टेप्स. दीज आर ऑल मेजर स्टेप्स. नाउ योर क्वेश्चन इज वेरी वेरी सिंपल. Please find t 4 multiplied by 8t plus 2 is equal to 3 times 17 minus t. It has converted into linear equation. Denominator has gone. Please find the value of t now. Who have found T? Open the bracket first. Oh, so many. Yeah. Aristotle section. Last girl. Last. Both the girls are raising their hands. Yeah, window side pane. Aristotle section. Any one of you can tell me the answer. Come forward. Fifty-nine upon 29. Please check it, beta. Please check it. You have done it in hurry. Whenever you do any calculation, please check it twice. आपने इतना हार्ड वर्क किया पूरा क्वेश्चन करने में. एंड व्हाई दिस कैलकुलेशन इज रॉन्ग? या अदर गर्ल इज रेजिंग अ हैंड, योर पार्टनर, शी इज रेजिंग अ हैंड. प्लीज सेंड अप. What is the mistake? Now 43 upon 35. 43 upon 35. Who all are getting? Please raise your hand. Who are getting the C option? 43 by 35. Yeah, this is correct answer. Yes. This is. Please check your answer, beta, calculation. The girl who came earlier. Thank you, beta. Please go back. This is C option. T is equal to 43 by 35. Okay, this is correct. You have done correct calculation, all of you. And I want to ask you, have you applied some other method after this step? Any child who has applied other method of solving it? Or you have done in my way? Yes, from Aristotle section. Yes, Alessandro also. Yes, tell me what have you done? बिकॉज ये क्वेश्चन को करने के देर टू थ्री मैथड, यू नो लीनियर इक्वेशन को हमने सॉल्व करना है, सॉल्व इन एनी वे. हाँ जी बेटे बताओ. जो थे मैम वेरिएबल्स थे और जो दूसरे टर्म्स थे फ्रैक्शन वाले, मैंने उनको पहले अलग अलग कर लिया, मैं फिर उनको. यस, यू कैन डू इन दैट नो. सो प्लीज सिट डाउन. एलेसेंड्रो सेक्शन, दैट गर्ल दैट बॉय सिटिंग एट द फ्रंट. मैम by making the denominator same on the both sides of the whole by making 12 and then cutting it. That's great. You can do it anyway. He told me that from other section, the boy told me he did it in this way. 3t my upon 1 minus t by 3 plus 2 by 3. He broke this. He expanded the, you know, bracket. He expanded this all fractional number. Then solved it. That is also another method of doing. If you are perfect in doing, then follow this method. Because बहुत सारे fraction इकट्ठे हो गए हैं आपके पास. You know, right? Do it carefully. Whatever method you feel easy, follow that. Either this, because such questions come in 8th class. बाकी तो छोटे छोटे क्वेश्चन यार इट इज इन 7th ऑल्सो. What is the difference of this linear equation and simple equation? In 8th, you are learning how to convert given equation into linear, then solve. Almost in all the questions, you do three or four steps, then you reach at the normal question ki, okay, now I know how to solve. So all the hard work is done here in bringing it in the simplest form, right? You can follow any method, answer will remain same. Only thing is, you know everything. Please focus on your calculation. Whenever you multiply, open the bracket,
Transpose, please take care of the signs. Please take care of your calculation. Check it twice to avoid any mistake. जब आता हुआ क्वेश्चन रॉन्ग हो जाता है देन इट इज वेरी बैड टू सी लेटर यू नो फॉर चिल्ड्रन एज वेल एज फॉर द टीचर. ही सच अ ब्राइट चाइल्ड एंड ही हैज डन अ सिली मिस्टेक. ओके सो बी केयरफुल बेटा. विल बी कंटिन्यूइंग नेक्स्ट टाइम. सी यू लेटर. ओके इफ यू वॉन्ट टू टेक ब्रेक ऑफ 2 मिनट्स योर साइंस क्लास विल स्टार्ट सून. गुड आफ्टरनून बेटे. गुड आफ्टरनून. एम आई ऑडिबल? हाउ प्लीज सिट डाउन. बी सीटेड, बी सीटेड. इज इफ आई एम ऑडिबल प्लीज वेव योर राइट हैंड. इट सिट डाउन. ओके ओके डाउन डाउन. बैठो बैठो सभी बैठो. डियर स्टूडेंट्स, आज हम रिफ्रैक्शन डिस्कस करेंगे, लेकिन हमारा एक कोड है. कोड क्या हाँ है? टीचर कोई कॉन्सेप्ट कराने के बाद आपसे पूछेगा, हैव यू अंडरस्टूड? इफ यस, मान लो आपको अंडरस्टूड है क्लियरली विदाउट डाउट, यू विल रेज योर राइट हैंड. अगर आपको डाउट हुआ कुछ भी तो आपको लेफ्ट हैंड खड़ा करना. कुछ भी डाउट हो तो आपको लेफ्ट हैंड खड़ा करना है. एंड इफ यू अंडरस्टैंड ऑल थिंग्स इन द क्रिस्टल क्लियर मैनर, यू विल गिव द इंडिकेशन टू द टीचर बाय रेजिंग योर राइट. इज दैट क्लियर? ओके, तो बच्चे हम जल्द से जल्द रिफ्रैक्शन के कॉन्सेप्ट करते हैं. ग्लास स्लैब के थ्रू रिफ्रैक्शन पढ़ेंगे, देन वी आर विद दिस असाइनमेंट. असाइनमेंट को कवर करेंगे और हमारे कॉन्सेप्ट और भी ज्यादा क्लैरिटी से हमें समझ आएंगे विद द हेल्प ऑफ असाइनमेंट. शाबाश, लेट्स स्टार्ट. सभी बच्चे हेडिंग लिखेंगे. रिफ्रैक्शन. कौन से टीचर करवाने लगे हैं आपको? धीरज वशिष्ठ. और यहाँ चंडीगढ़ में मेरे को बच्चों ने डीवी सर के नाम से पॉपुलर कर दिया. वैसे पता नहीं कैसे कर दिया उन्होंने अपने आप ही बच्चों. सो बेटे लेट्स स्टार्ट. आपको अच्छे से ध्यान से सुनना है और मेरे को कई साल हो गए हैं पढ़ाते हुए. आपके दुनिया में आने से 10 साल पहले से पढ़ा रहा हूँ, राइट? सो लेट्स अंडरस्टैंड ईच एंड एवरीथिंग वेरी वेरी क्लियरली. शाबाश. इसको समझने के लिए हमें कुछ बेसिक पॉइंट्स समझने पड़ते. बेसिक सो इसमें फर्स्ट लर्निंग पॉइंट है, जो रे ऑफ लाइट होता है ना बच्चे, रे ऑफ लाइट, वो अपने सोर्स से ऑलवेज स्ट्रेट लाइन में चलता है. जिधर को एक बार रे ऑफ लाइट जाता है उधर को ही जाने लगता है. रे ऑफ लाइट स्ट्रेट लाइन में जाएगा, स्ट्रेट लाइन. तो कोई बच्चा बोलेगा सर क्या ये मुड़ नहीं सकता? मुड़ सकता है लेकिन अपने आप नहीं मुड़ सकता. मान लो यहां पर मैं मिरर लगा दूं तो मिरर से रिफ्लेक्ट होकर इधर आ जाए. मान लो यहां पर मैं प्रिज्म लगा दूं, प्रिज्म से उधर चला जाएगा. लेकिन अगर इसके रास्ते में कुछ नहीं आता तो इट विल कीप ऑन मूविंग इन द सेम स्ट्रेट लाइन. लाइट की इस प्रॉपर्टी का स्पेशल नाम है. कौन सी प्रॉपर्टी? द रे ऑफ लाइट ऑलवेज कीप ऑन ट्रेवलिंग इन द सेम स्ट्रेट लाइन. इट नेवर बेंड्स इट्स डायरेक्शन एट इट्स ओन. खुद की मर्जी से अपनी डायरेक्शन कभी चेंज नहीं करती. ठीक है, सारे बच्चे ध्यान से सुन नहीं रहे. कौन सा सेक्शन, देखते हैं कौन सा बच्चा इस कौन सा सेक्शन जीतता है तीनों में कंपटीशन. एक लाइट रे की इस प्रॉपर्टी का क्या नाम होता है? एनीबॉडी? हाँ, स्पीक आउट स्पीक आउट. शाबाश शाबाश. तो
अलेजेंड्रो जो है ये विनर हुई क्लास, टाइमिंग आ जाती है मेरे पास, सबसे पहले इन्होंने सही जवाब दिया, इसको बोलते हैं बेटे रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन, रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन। मान लो इन द एग्जाम इट कम्स व्हाट इज रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन, तो योर आंसर शुड बी अ रे ऑफ लाइट फ्रॉम द सोर्स ऑफ लाइट कीप ऑन ट्रेवलिंग इन द सेम स्ट्रेट लाइन, इट डज नॉट चेंज इट्स पाथ बाय इट्स ओन, खुद से चेंज नहीं करेगी। लाइट की इस प्रॉपर्टी को रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन बोलते हैं। लेट्स मूव टू द सेकंड लर्निंग पॉइंट बेटे, जो ऑप्टिकल मीडियम्स होते हैं, ऑप्टिकल यानी ट्रांसपेरेंट मीडियम, मीडियम का प्लूरल मीडिया, इसमें एक मीडियम ऐसा होता है जिसको आर सर्कल से लिखते हैं रेयरर मीडियम, और एक जिसको डी सर्कल से लिखते हैं डेंसर मीडियम। बहुत से बच्चे गलती से ऐसे याद कर लेते हैं कि जिस मीडियम का डेंसिटी ज्यादा है वो डेंसर मीडियम, जिसका डेंसिटी लोअर है वो लोअर मीडियम। नो नो, डेंसिटी का जो ये फार्मूला होता है ना, डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम, इस फार्मूले का इससे डेंसर या रेयरर ऑप्टिकल मीडियम से कोई लिंक नहीं है, नथिंग। इस ये मैकेनिक्स का फार्मूला है, इसका ऑप्टिक्स के चैप्टर में कोई लिंक नहीं है। तो फिर रेयरर मीडियम क्या होता है और डेंसर मीडियम क्या होता है, ध्यान से सुनो। जब रे ऑफ लाइट किसी ट्रांसपेरेंट मीडियम में से गुजरती है तो जिस मीडियम में लाइट को गुजरने के लिए ज्यादा दिक्कत होती है यानी स्लो पड़ जाती है, उसको डेंसर मीडियम बोलेंगे। जिस मीडियम में लाइट कन्वीनियंटली निकल सके, ज्यादा स्पीड से निकल सके, वो डेंसर, वो रेयरर मीडियम होता है। तो इसका मतलब जब मैंने पानी और ग्लास और एयर का कंपैरिजन करा तो मैंने देखा लाइट सबसे ज्यादा स्पीड से एयर में गुजर पाती है, मोस्ट इजीली। तो इसका मतलब इन तीनों में से अगर टीचर कंपैरिजन करे तो आप बोलोगे सर इन दोनों में से एयर रेयरर मीडियम है और वाटर डेंसर मीडियम है। लेकिन वाटर और ग्लास में अगर कंपैरिजन करूं तो देखता हूं ग्लास में ज्यादा स्लो हो जाती है लाइट, इसलिए ग्लास डेंसर मीडियम है वाटर और ग्लास में से। तो इन तीनों का अगर कंपैरिजन करें तो आप इसको बोलोगे रेयरेस्ट मीडियम, इसको क्या बोलोगे रेयर मीडियम, इसको क्या बोलोगे डेंसर मीडियम। पर आमतौर पे हमें दो का ही कंपैरिजन करना पड़ता है, तो दो का ही कंपैरिजन करना पड़ेगा मोस्ट ऑफ द टाइम। तो अगर मैं इन दोनों का करूंगा बच्चे तो मैंने देखा यहां पर वेलोसिटी ऑफ लाइट कंपैरेटिवली मोर है, यहां पर वेलोसिटी ऑफ लाइट कांच में पानी के मुकाबले स्लो हो जाती है लाइट, वो लेसर है। जिसमें वेलोसिटी लेसर होती है वो डेंसर मीडियम होता है, जिसमें वेलोसिटी रेयर तेज जाती है वो रेयर। इस वाले बिल्कुल फॉर्मूले का डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम, इसका कोई भी लिंक नहीं होता इस चीज से कि कोई भी ऑप्टिकल मीडियम रेयरर है या डेंसर। सो द डेफिनेशन इज आउट ऑफ द टू गिवन मीडियम द मीडियम इन विच लाइट मूव्स कंपैरेटिवली एट फास्टर स्पीड, फास्टर वेलोसिटी इज कॉल्ड रेयरर मीडियम। ठीक है, टीचर ने अभी तक अपने बच्चों को दो पॉइंट बताए, जिन बच्चों को ये दोनों पॉइंट क्लियर हैं प्लीज रेज योर राइट हैंड, अगर डाउट है तो लेफ्ट हैंड, दोनों में से एक हाथ खड़ा होना चाहिए, कोई ऐसा बच्चा ना हो कि कोई ना खड़ा। शाबाश, नोबडी, लेट मी चेक एनी लेफ्ट हैंड, नो, ऑल राइट हैंड, थैंक यू, शाबाश। सो यू हैव अंडरस्टूड मी,
इन द वेरी फर्स्ट लेक्चर. यस यस जो सेकंड पॉइंट है डेंसिटी वाला, तो उसके फॉर्मूले से तो रिलेशन है. तो जैसे हम अगर एयर की बात करें तो उसके वॉल्यूम है जो मास से बड़ा होता है, तो सर उसकी डेंसिटी कम है. तो बैठो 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 बैठो. अब इस बच्चे ने मेरे कहने के बावजूद इस फार्मूले को इससे लिंक कर ही दिया. मैंने क्या प्रिकॉशन दिया था, इस फार्मूले का इससे जरा भी लिंक नहीं, बोला ना क्लियरली. फिर भी इस बच्चे ने बोला सर देखो एयर की डेंसिटी लेसर होती है, डेंसिटी मास ऑफ वॉल्यूम पानी की उससे ज्यादा होती है, कांच की उससे भी ज्यादा होती है, तो उसके हिसाब से तो ये ठीक है. बिल्कुल ऑप्टिक्स के चैप्टर में इस फार्मूले से इससे लिंक नहीं करना. मैं ऐसे नहीं ही एग्जांपल्स दे दूं जहां पर ये वाला फार्मूला इससे गलत प्रूव हो जाएगा, ये वाले फार्मूले का इससे कुछ नहीं लगेगा लिंक. ओके, बहुत सारे ऑयल्स होते हैं जिनमें डेंसिटी उनकी फिजिकल डेंसिटी ज्यादा होती है लेकिन वो ऑप्टिकली रेयर होती है. इसलिए आपने गलती से भी इस बच्चे की तरह इस फार्मूले को इससे लिंक नहीं करना. दूसरी बार बोल रहा हूं, जो मैं नहीं कह रहा हूं नहीं लिंक करना, वही उस बच्चे ने कर दिया. ओके, सो दिस फार्मूला ऑफ मैकेनिक्स चैप्टर हैज नथिंग टू डू विद दिस थिंग. रेयर एंड ऑप्टिकल मीडियम जब देखना है तो उसका एक ही क्राइटेरिया है. कौन सा क्राइटेरिया है? लाइट का वेलोसिटी. लाइट का वेलोसिटी अगर ये लेसर है दोनों मीडियम में से, जिसमें लेसर है वो रेयर मीडियम, दोनों मीडियम में से जिसमें लेसर है सॉरी वो डेंसर मीडियम, जिसमें लाइट तेजी से चलती है मोर वो रेयर मीडियम. गॉट इट? ये दो पॉइंट बता रहा. अब हम चलते हैं, इसको स्टोर कर लेते हैं मेमोरी में. लेट्स मूव टू द थर्ड लर्निंग पॉइंट. शाबाश, योर अटेंशन थर्ड लर्निंग पॉइंट. इसके अंदर हम रिफ्रैक्शन स्टडी करेंगे. रिफ्रैक्शन स्टडी करने के लिए मेरे पास दो ऑप्शंस हैं. एक तो मैं लाइट को रेयरर से डेंसर की तरफ थ्रो करूंगा. इनपुट रे ऑफ लाइट आ रहा है कहां से आ रहा है? फ्रॉम सोर्स. और देना जिस पॉइंट पर गिरे, इस पॉइंट पी पॉइंट को क्या बोलते हैं बेटे? इस पी पॉइंट को बोलते हैं पॉइंट ऑफ इंसिडेंस, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस. और जो रे आती है उसको क्या बोलते हैं? आई आर स्टैंड्स फॉर इंसिडेंट रे. इंसिडेंट रे. अच्छा एक तो मैं लाइट को थ्रो कर रहा हूं रेयरर से डेंसर की तरफ. ओके, आप मन में एग्जांपल लगा सकते हो, जैसे एयर से ग्लास में थ्रो करें पीछे. और ये सेपरेटिंग लेयर है ये वाली, जो रेयरर और डेंसर मीडियम्स को अलग अलग करती है. देखिए कौन सा सेक्शन जीतता है, लेट्स कंपटीशन है. लेट्स सी इसका जवाब कौन देता है, अरबिंदो देता है या एरिस्टोटल या दूसरे बच्चे. सर इस सेपरेटिंग लेयर को जो रेयरर और डेंसर को सेपरेट करती है इसका टेक्निकली क्या नाम होता इंटरमीडिएट है? इंटरमीडिएटरी लाइन. रॉन्ग. और कोई? इंटरफेस. इंटरफेस रॉन्ग. रॉन्ग मीडियम मीडियम. मीडियम मीडियम रॉन्ग. नॉर्मल. तो तीनों सेक्शंस में से कोई जवाब नहीं होगा इसका. बेटे नो, रुको रुको बस. अब इसका टेक्निकली नाम जब भी आपने साइंस की टर्म में बताना है इसका नाम बताना आपने, रिफ्रैक्टिंग एज. ED. रिफ्रैक्टिंग एज वो टर्म है जो भारत से लेकर पूरे देश वर्ल्ड में टेक्निकली जानी जाएगी. पहला दूसरा पेंसिल रिफ्रैक्टिंग अटेंशन. दूसरा जो हम केस स्टडी करेंगे उसमें इस रिफ्रैक्टिंग लाइट को डेंसर से रेयरर में थ्रो करेंगे. डेंसर से रेयरर में कहां से?
सोर्स ऑफ लाइट से, कौन सी चीज आ रही है, इंसिडेंट रे, कहां पर गिर रही है, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस पर। कोई बच्चे आपस में शरारत ना करे, बेटे मैं अलाउड नहीं करूंगा, ये कौन सा है, मैडम ये दोनों बच्चों को बाहर कर दो मेरी क्लास से, आई डोंट वॉन्ट टू टीच देम, एलेसेंड्रो आई डोंट वॉन्ट टू टीच दीज टू स्टूडेंट्स। मैं चाहता ही नहीं इनको स्टडी करना, जब ये बाहर जाएंगे तो स्टडी करूंगा मैम, आई विल कंटिन्यू द लेक्चर देन। लास्ट टाइम माफ कर रहा हूं बेटे मैं आपको, लास्ट टाइम और फर्स्ट टाइम। अब ध्यान से सुनना, व्हेन लाइट कम्स फ्रॉम रेयर टू डेंसर तब क्या होता है, सबसे पहले हम यहां पर एक नॉर्मल ड्रा करेंगे। नॉर्मल क्या होता है, विच इज मेकिंग 90 डिग्री एंगल विद द रिफ्रैक्टिंग एज, दिस इज कॉल्ड नॉर्मल। ओके, परपेंडिकुलर भी कह सकते हो आप इसे, और यहां पर भी हम नॉर्मल ड्रा करते हैं। ध्यान से सुनो, ये क्या हो गया, 90 डिग्री नॉर्मल। अब हमने स्टडी क्या करा, ध्यान से सुना बच्चे, इस लाइट का, इंसिडेंट रे का जो एक्सपेक्टेड पाथ था वो कौन सा था, एक्सपेक्टेड पाथ यही था कंटिन्यूटिंग सेम स्ट्रेट लाइन, लेकिन ऐसा ऑब्जर्व करा गया कि ये अपने एक्सपेक्टेड डॉटेड पाथ को फॉलो नहीं करती, जब रेयरर से डेंसर में जाती है तो ये नॉर्मल की तरफ झुक जाती है, ऐसे जाती है, झुकने के बाद यहां से गुजरती है। बोलना तो इस लाइट को क्या बोलेंगे, इस रे को, रिफ्रैक्टिंग रे, रिफ्रैक्टिंग रे। ध्यान से सुनना, अब टीचर मेंशन कर रहे हैं एंगल, क्या बताया टीचर ने, व्हेन लाइट गोज फ्रॉम रेयरर टू डेंसर इट बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल, अपने एक्सपेक्टेड पाथ को छोड़ के टुवर्ड्स नॉर्मल, और कितने एंगल से बेंड होती है, व्हाइट कलर से शो कर रहे हैं टीचर, एंगल ऑफ डेविएशन, डेल्टा से लिखते हैं इसको, एंगल ऑफ डेविएशन, जितने एंगल से ये मुड़गी, कहां से मुड़गी, एक्सपेक्टेड डायरेक्शन से मुड़ चुकी है, डेविएट हो चुकी है। ओके, इस रिफ्रेक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ कितना एंगल बनाया, टीचर उसको ग्रीन कलर से लिख रहे हैं, एंगल ऑफ रिफ्रेक्शन, एंगल ऑफ रिफ्रेक्शन, प्रोसेस का क्या नाम हुआ, रिफ्रैक्शन। और एक बात देखिए, कौन बच्चा जवाब देता है, आपकी क्लास में फिर से कंपटीशन है, फिर से कंपटीशन, इस वाले एंगल को क्या बोलते हैं, डबल लाइन कंपटीशन इंसिडेंस स्टिल ऑन, आई हैव नॉट रिसीव्ड करेक्ट आंसर येट। एंगल ऑफ इंसिडेंस इट इज नॉट एंगल ऑफ इंसिडेंस, नाउ इट इज करेक्ट। एलेजेंड्रो फिर से विनर हुआ बेटे, शाबाश। जो इंसिडेंट रे ने रिफ्रेक्टिंग एज के साथ एंगल बनाया होता है उसको एंगल ऑफ ग्लास बोलते हैं, ग्लास, या इसका एक नाम और है ग्लांसिंग एंगल, एंगल ऑफ ग्लास। लेकिन इंसिडेंट रे ने जो एंगल नॉर्मल के साथ बनाया है, जिसको टीचर पिंक कलर से मेंशन कर रहे हैं, इसको एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते, एंगल ऑफ इंसिडेंस, राइट। अब गौर से देखना एक बारी बात, ये जो पिंक कलर का एंगल है और इधर भी टीचर एक पिंक कलर के एंगल को मेंशन कर रही है, दोनों एंगल आपस में इक्वल है। कैन समबॉडी टेल मी व्हाई दिस पिंक कलर एंगल इज इक्वल टू पिंक कलर एंगल, कैन समबॉडी टेल मी, चाओ स्पीक। मैं सर हाँ हाँ बोल, बिल्कुल सर वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स सही, आपने मैथ में पढ़ा हुआ है, अगर दो लाइनें लगाएं तो ये वाले एंगल आपस में इक्वल होते हैं, वर्टिकली अपोजिट। अब देखो येलो लाइन ऐसे जा रही है डॉटेड, और व्हाइट नॉर्मल वाली ऐसे आ रही है, तो
व्हाइट और येलो में ये एंगल है और इधर भी व्हाइट और येलो में ये एंगल है, तो वर्टिकली अपोजिट एंगल बराबर होती है। उधर पिंक वाला एंगल कौन सा है? एंगल ऑफ इंसिडेंस। लेकिन इधर पिंक वाला एंगल कौन सा है? आर और डेल्टा का टोटल। देखो डेल्टा में अगर आर ऐड कर दें, व्हाइट एंगल में अगर ग्रीन एंगल ऐड कर दें, तो पिंक एंगल बन जाएगा। यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू सम ऑफ एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन एंड एंगल ऑफ डेविएशन। ये फार्मूला आपने याद रखना है। कब याद रखना है आपने? जब लाइट रेयरर से डेंसर में आए। जब लाइट कहां से आए बच्चे? रेयरर से डेंसर में आए तब। अब हम उधर चलते हैं, व्हाट हैपेंस देयर इफ लाइट गोज फ्रॉम डेंसर टू रेयरर। इट हैज बीन फाउंड इंस्टेड ऑफ गोइंग थ्रू इट्स एक्सपेक्टेड डॉटेड पाथ, इट बेंड्स अवे फ्रॉम द नॉर्मल। अवे मीन्स यहां से नॉर्मल से दूर हट जाएगी, ऐसे चली जाएगी। ओके, तो एक्सपेक्टेड पाथ, एक्सपेक्टेड डायरेक्शन और एक्चुअली फाउंड डायरेक्शन में जितना एंगल पाया गया उसको एंगल ऑफ डेविएशन बोलते हैं, डेल्टा डैश। और इस रिफ्रेक्टेड रे ने व्हाट एवर एंगल इट हैज मेड मेड विद दी नॉर्मल, उसको टीचर ने ये एंगल से शो कर दिया डबल लाइन से, इसको एंगल ऑफ रिफ्रेक्शन बोलेंगे, आर डैश। ओके, उसके बाद जिस एंगल को टीचर ने रेड कलर से मेंशन करा है वो है एंगल ऑफ इंसिडेंस। जिस एंगल को टीचर ने येलो कलर से मेंशन करा है वो है एंगल ऑफ ग्लास। ओके, अब गौर से देखना बेटे, ध्यान से सुनना। एक तरफ टीचर ने रेड कलर को डबल लाइन से मेंशन कर दिया, ये वाला रेड कलर इस वाले रेड कलर के इक्वल है। क्यों? वर्टिकली अपोजिट। लेकिन ये वाला जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है आई डैश, वो एंगल किसमें है? डेंसर मीडियम। वो एंगल है किसके बराबर? इस वाले रेड के। लेकिन रेयरर मीडियम में इस वाले रेड एंगल को निकालना कैसे होगा? पूरे एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन में से एंगल ऑफ डेविएशन को माइनस कर दो। देखो फिर से देखो, ये ग्रीन वाले एंगल में से बेटे जब आप येलो वाला एंगल माइनस कर दोगे, ग्रीन वाले में से येलो माइनस कर दोगे तो रेड आ जाएगा। दैट मीन्स ग्रीन वाला है कौन सा? एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। और येलो वाला कौन सा? एंगल ऑफ डेविएशन। इट मीन्स ये वाला रेड जो कि आई डैश के बराबर है, दैट शुड बी इक्वल टू ग्रीन वाला एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन माइनस येलो वाला यानी एंगल ऑफ डेविएशन। तो इन्हीं दोनों एंगलों का डिफरेंस आया, यहां पर प्लस था। ये डिफरेंस कब आता है याद रखना है, जब लाइट डेंसर से रेयरर में जाने की कोशिश करे। जब लाइट डेंसर से रेयरर में जाए तब इनके डिफरेंस के बराबर एंगल ऑफ इंसिडेंस होते, लेकिन जब लाइट रेयरर से डेंसर में आए तब इनके प्लस के बराबर होते। याद रखना दोनों कंपैरिजन। दूसरा पॉइंट, चाहे ये वाला फिगर देखो चाहे ये वाला फिगर देखो, दोनों में एंगल ऑफ इंसिडेंस प्लस एंगल ऑफ ग्लास का टोटल 90 डिग्री होता है। इधर भी देखो, आई डैश और जी डैश दोनों का टोटल 90 डिग्री होता है। सो सम ऑफ एंगल ऑफ इंसिडेंस प्लस सम ऑफ एंगल ऑफ ग्लास इज ऑलवेज 90 डिग्री दोनों ही रिफ्लेक्शन के केसेस में। थर्ड पॉइंट, ये रिफ्रैक्शन आखिर होती क्यों है? व्हाई? अगर ये पूछ ले तो आपने आंसर देना है कि लाइट की वेलोसिटी अलग अलग मीडियम में अलग अलग होती है
और लाइट की रे की हमेशा ये कोशिश होती है कि वो ऐसे रास्ते से निकल जाए जिस रास्ते से वो ज्यादा से ज्यादा तेजी से जा सके। अब ध्यान से सुनो, अगर लाइट ये अपने कंटिन्यूड डॉटेड पाथ को जारी रखती तो उसको लंबा रिश्ता ट्रेवल करना पड़ता, पर उसने देखा कि मैं रेयरर से डेंसर में आ रही हूं, मेरी वेलोसिटी कम हो रही है, हवा से कांच में आ रही हूं, मैं स्लो पढ़ रही हूं, तो उसने क्या करा, लंबा रास्ता ट्रेवल करने की बजाय छोटा कर दिया। तो छोटा कब हो पाएगा, जब वो नॉर्मल की तरफ झुक जाएगी। तो रिफ्रैक्शन के दो कारण बताने हैं आपने, दो चीजें लिख देनी। नंबर वन, लाइट वेलोसिटी इज डिफरेंट इन डिफरेंट मीडिया। नंबर टू, रे ऑफ लाइट ऑलवेज ट्राइज टू गो थ्रू दैट पाथ थ्रू विच इट फेसेस लीस्ट ऑब्स्ट्रक्शन, जिस रास्ते से उसको कम से कम रुकावट का सामना करना पड़े, जिस रास्ते से वो जल्दी से निकल सके, लाइट की रे उस रास्ते को प्रेफर किया करती है। और लाइट की रे का वेलोसिटी अलग अलग मीडियम में अलग अलग है। इन दोनों पॉइंट्स को अगर आप क्लब करके लिख दोगे तो दैट विल बी द रीजन ऑफ व्हाई द रिफ्रैक्शन टेक्स प्लेस। तीसरी बात बच्चे, इन दोनों ही केसेस में ये जो, ध्यान से सुना आप, इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्रेक्टेड रे ऑल लाई इन द सेम प्लेन। बच्चे कहता है व्हाट डू यू मीन बाय सेम प्लेन सर, ध्यान से सुना, सेम प्लेन का मतलब ये तीनों ही रेज लाई इन द प्लेन ऑफ द सेम डिजिटल ब्लैक बोर्ड। फिर से सुनो, इधर इंसिडेंट रे, नॉर्मल एंड दिस रिफ्रेक्टेड रे, ऑल दीज थ्री लाई इन द सेम प्लेन। जैसे ये कागज का एक प्लेन है, कोई भी इसी के प्लेन के अंदर अंदर रहेंगी, बाहर नहीं निकलेंगी, पीछे नहीं जाएंगी, इन द सेम प्लेन रहेंगी। दैट इज अनदर लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन। इस तरह से टीचर ने रिफ्रैक्शन की दोनों टाइप्स आपको बताई। ये रिफ्रैक्शन किस किस चीज का कारण बनती हैं? अगर आपको किसी कंटेनर में पानी रख के उसमें पेंसिल डिप करके टूटी हुई दिखती है तो उसका कारण होता है रिफ्रैक्शन। अगर आसमान में आपको स्टार्स ब्लिंक करते हुए दिखते हैं जो कि एक्चुअल में नहीं करते, उसका रीजन क्या है, रिफ्रैक्शन। अगर आपको डेजर्ट में, राजस्थान में, रेतीले इलाकों में किसी पेड़ की शायद छाया दिखती है, अपसाइड डाउन रिफ्लेक्शन दिखती है, और आपको लगता है पेड़ के इर्द गिर्द जरूर पानी होएगा तभी तो रिफ्लेक्शन दिखती है, पर रियलिटी में ऐसा नहीं होता, इसको मिराज इफेक्ट बोलते हैं। इसका कारण भी अगर कोई पूछे क्या होता है, रिफ्रेक्शन। अगर कोई पूछे डायमंड क्यों ग्लिटर करता है तो इसका कारण क्या होता है, रिफ्रेक्शन। अगर कोई पूछे हॉट सनी डे है, आप सड़क पे जा रहे हो बाइक पे, आपको लगता है जून के महीने में वो सड़क वहां से गीली है, मेरे को अपना बाइक एडजस्ट कर लेना चाहिए कहीं मैं स्किड करके ना गिर जाऊं, लेकिन जैसे ही आप उसके पास पहुंचते हो जो जगह आपको गीली लग रही थी वो सूखी दिखाई देती है बाद में। तो इल्यूजन ऑफ द वेट रोड ऑन द हॉट सनी डे इन द प्लेनर रीजन, इसका भी कारण क्या है, रिफ्रैक्शन है। और भी बहुत सारी प्रोसेसेस होती हैं जो रिफ्रैक्शन की वजह से होती है। क्लियर हुआ बेटे? तो आपको टीचर ने बहुत सारी इफेक्ट्स बताए जो रिफ्रैक्शन के ऊपर बेस्ड है। यहां तक टीचर आपसे क्वेश्चन पूछते हैं, आपको कोड पता है, इफ यू हैव अंडरस्टूड दिस प्लीज रेज योर राइट हैंड, इफ देयर इज स्टिल डाउट रेज योर लेफ्ट हैंड, प्लीज टेल मी हैव यू अंडरस्टूड। एक बच्चा ऐसा है जो हाथ नहीं खड़ा, बेटे जिनके हाथ नहीं ना खड़े, मैडम प्लीज यू आर रिक्वेस्टेड टू थ्रो देम आउट, जिनका एक नहीं खड़ा दोनों में से, मेरे को चाहिए ही नहीं वो बच्चा क्लास में, चाहे टीचर चेंज करना पड़ जाए, दोनों में से एक हाथ खड़ा करने पर शाबाश डाउन डाउन। आप बोलोगे सर आप थोड़ी सी हार्ड लैंग्वेज बोलते हो, बेटे ये जरूरी है, अगर मेरे को ये इंडिकेशन नहीं पहुंचेगी कि मेरे बच्चों को समझ आया है कि नहीं आया तो मेरे को कैसे पता लगेगा कि रिपीट करना है क्या, इसलिए टीचर को थोड़ा सा हार्ड होना पड़ता है।
फॉर द सेक ऑफ बेटरमेंट ऑफ हिज स्टूडेंट्स। ओके, तो हम इसको स्टोर कर लेते हैं। हाँ एक्सक्यूज मी सर, सर जी, हाँ जी, बोलो। व्हाट इज लोमिंग? व्हाट इज ओके लोमिंग रूमिंग? एक बच्चे ने बताया, एक बच्चे ने बताया सर लूमिंग क्या होता है, ध्यान से सुनना। लूमिंग ये इसका कारण भी बैक साइड पे रिफ्रैक्शन होता है, पर ये होता क्या, ध्यान से सुनो। आप मान लो ऐसे गोवा में खड़े हो, गोवा में, क्लियर, गोवा में आप खड़े हो तो समंदर से आपकी तरफ एक शिप आ रहा है। आपको सुन के बड़ी सरप्राइज लगेगी ये बात कि इस शिप की आसमान में एक फोटो दिखती है, उसमें ये शिप उल्टा हुआ हुआ आपको आता हुआ दिखता है आसमान में। असली शिप तो आ ही रहा है पानी में, लेकिन उसका इमेज आसमान में दिखाई देता है अपसाइड डाउन, वो भी आपकी तरफ आ रहा होता है शिप के साथ साथ। इस प्रोसेस का नाम, इस इल्यूजन का नाम लूमिंग होता है, LYYING, लूमिंग। जब इसका भी रूट काज स्टडी करा गया तो वो भी रिफ्रैक्शन निकला, ठीक है। तो इस बच्चे ने कहीं सुन लिया होगा लूमिंग, और या बुक में पढ़ लिया होगा, तो बच्चे ने क्लैरिफिकेशन मांगी और सभी का फायदा हो गया, क्लियर है। तो यहां तक हम इसको स्टोर कर लेते हैं। अब हम एक आर्टिकल और पढ़ेंगे, उसके बाद हम डायरेक्टली असाइनमेंट पे आ जाएंगे। शाबाश, सभी बच्चे लिखेंगे रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब, रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब। रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब, देखो कुछ बच्चों ने हेडिंग ही नहीं लिखा, पता नहीं क्या समझेंगे। जी देखो बेटा, मेरे हाथ में इस वक्त ये एसी का रिमोट है, राइट। आप इसको, अगर इस रिमोट को ट्रांसपेरेंट कांच का शीट ले ले, बिल्कुल इसी साइज में ले लो, तो उसको मैं ग्लास स्लैब बोलूंगा, ठीक है। तो मैंने आपके सामने अगर ग्लास स्लैब दिखानी हो तो दिखाने में ये ऐसे दिखाऊंगा, देखो दिस इज योर ग्लास स्लैब। इस ग्लास स्लैब का जो फ्रंट व्यू है, फ्रंट वो मैंने आपको ये दिखाया, ध्यान से सुनना, इसमें बहुत सारी बातें हैं। अब इस ग्लास स्लैब में योर अटेंशन, ग्लास स्लैब अगर कांच की बनी है तो ये डेंसर मीडियम हुआ, अगर आउटसाइड पर हवा है या पानी है तो ये रेयरर मीडियम है, दोनों रेयरर मीडियम सेम होते हैं रियल में, ध्यान से सुनना बेटे। मैंने सोर्स ऑफ लाइट को यहां पर रखा और यहां से इंसिडेंट रे ऐसे फ्लो करा स्ट्रेट लाइन में, रेक्टिलिनियर प्रोपेगेशन। अगर ये ग्लास स्लैब ना होता तो सभी बच्चे मानते। अच्छा एक बात और, आपने गौर से देखा कि टीचर की रे थोड़ी सी बेंड होगी, अगर आपकी रे पेपर में डायग्राम बनाते वक्त थोड़ी सी बेंड होगी तो आपको 0 मार्क्स मिलेगा, क्यों? क्योंकि आपने लाइट की बेसिक प्रॉपर्टी ही किल कर दी। कौन सी? लाइट ट्रेवल्स इन द सेम स्ट्रेट लाइन बाय इट्स ओन। तो टीचर को भी चाहिए कि वो अपनी ये गलती सुधारे, तो हम इसको दोबारा ड्रा करते हैं स्ट्रेट ड्राइंग में, ठीक है बेटे। ये देखो, अच्छा अब मैं इसमें रे ऑफ लाइट ड्रा करूंगा बिल्कुल स्ट्रेट लाइन, सर, ये देखो ये स्ट्रेट लाइन आई, यहां सोर्स से अपना लाइट लेकर आई। मान लो ये ग्लास स्लैब ना होता तो रिफ्रैक्शन होती ही ना, तब ये रे ऑफ लाइट बच्चे अपने इसी स्ट्रेट लाइन पाथ को फॉलो कर लिया होता इसने, और ये ऐसे निकल गई होती। ठीक है सर।
अब थोड़ा सा हम ग्लास स्लैब को बड़ा कर लेते हैं ताकि हमारे पास फिगर तो ये व्हाइट डॉटेड पाथ है, ये ऐसे निकल गई होती लग जो नॉन साइंस पर्सन है, नॉन साइंस पर्सन वो कहेगा लाइट इसी पाथ से गई है, लेकिन मेरे बच्चे ये प्यारे प्यारे जिनको ये रिफ्रैक्शन समझ आ गया वो पक्का बोलेंगे सर ये पाथ तो हो ही नहीं सकता। पूछने पर क्यों नहीं हो सकता, बच्चे बोलेंगे सर आप पहला पॉइंट नोट करो, देखो इस पॉइंट पर आप नॉर्मल ड्रा करो, ये आपका एंगल ऑफ इंसिडेंस हुआ, ये नॉर्मल हुआ, और आपकी लाइट इस वक्त रेयरर मीडियम से डेंसर में एंटर कर रही है, तो आपका डॉटेड पाथ तो रहेगा ही नहीं, आपका पाथ गारंटेड तौर पर आपका पाथ ये बन जाएगा जो मैं आपको पिंक कलर से शो कर रहा हूं। बच्चे से पूछा जाएगा बेटे ये क्यों बनेगा, बच्चा बोलेगा सर व्हेन लाइट एंटर्स फ्रॉम रेयरर टू डेंसर इट बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल, देखो एक्सपेक्टेड पाथ को छोड़कर यहाँ एंगल ऑफ डेविएशन शो कर दिया उसने, डेल्टा एंगल, और इधर को मुड़ दी और यहाँ पर ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन शो कर रहा है। फिर क्या होगा, अब बच्चा बोलेगा सर एक रिफ्रैक्शन और भी आएगी, आई सेड हाउ, बच्चा बोलेगा सर ये जहां पर येलो स्पॉट लगाया है ये भी तो पॉइंट ऑफ इंसिडेंस है, कैसे, लाइट अब डेंसर से रेरर में जा रही है, डेंसर से रेरर में जा रही है तो यहां पर अनदर नॉर्मल ड्रा करते हैं, अनदर नॉर्मल ड्रा करा एनएल डैश, तो यहां पर लाइट अब क्या होना चाहिए बेटे, अवे फ्रॉम नॉर्मल होनी चाहिए, क्यों अवे फ्रॉम नॉर्मल, क्योंकि डेंसर से रेरर में जा रही है, तो लाइट अपना असली रास्ता छोड़कर इधर से उधर को हट जाएगी अवे फ्रॉम नॉर्मल, ऐसे निकल जाएगी। इस रे को जो फाइनली स्ट्रेट लाइन होते हुए ग्लास स्लैब में से बाहर आई उसको इमर्जेंट रे बोलते हैं, गॉट इट, अवे फ्रॉम नॉर्मल, तो एक रिफ्रैक्शन पी पॉइंट पर अकर करी, एक रिफ्रैक्शन पी डैश पॉइंट पर अकर करी। अगर मेरे से बच्चा पूछे सर इमर्जेंट रे जो कि एक्चुअल पाथ है और डॉटेड रे जो कि एक्सपेक्टेड पाथ है इन दोनों में क्या लिंक है, तो मैं कहूंगा बेटे कोई लिंक नहीं है, बस ये डायरेक्शन तो वही रही पर ये इमर्जेंट रे एक्सपेक्टेड पाथ से साइड वाइज शिफ्ट हो गई, साइड वाइज शिफ्ट होगी, दोनों की दोनों इमर्जेंट रे और एक्सपेक्टेड पाथ दोनों आपस में पैरेलल होते हैं, पैरेलल क्या होते हैं, अगर दो लाइनों के बीच में गैप आपस में बराबर रहे सारी जगह तो इस लाइन को और इस लाइन को पैरेलल बोलेंगे, यानी डॉटेड पाथ और इमर्जेंट पाथ आपस में क्या है, पैरेलल, और एक बात इन दोनों पैरेलल लाइनों के बीच में गैप कितना है, गैप परपेंडिकुलर गैप, यहां भी 90 डिग्री का एंगल, यहां भी 90 डिग्री का एंगल, इस गैप का एक स्पेशल नाम होता है, देखिए तीनों क्लासों में से कौन सा बच्चा बताता है, व्हाट इज द स्पेशल नेम ऑफ दिस परपेंडिकुलर गैप बिटवीन टू पैरेलल लाइन्स, लेटरल शिफ्टिंग बहुत ही बढ़िया बहुत ही बढ़िया, यही क्लास विनर आ रही है बार बार, अलेक्जेंड्रो बेटे चैलेंज देने की कोशिश करो, अरबिंदो और एरिस्टोटल, ऐसा होना नहीं चाहिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में ये क्लास विनर नहीं होनी चाहिए और यही होनी चाहिए, ओके बाकी दोनों सेक्शन कोशिश करेंगे, लेकिन आप अपने लीड को मेंटेन करोगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछूंगा, तो इसका नाम होता है एल आर सॉरी एल एस लेटरल शिफ्ट, लेटरल शिफ्ट, ओके, इमर्जेंट रे ने नॉर्मल के साथ कितना एंगल बनाया,
इस डबल लाइन वाले एंगल का क्या नाम होता है? बोलो। एंगल ऑफ इमर्जेंस। फिर से वही क्लास जीत गई यार। एंगल ऑफ इमर्जेंस, एंगल ऑफ इमर्जेंस लिख लो सारे बच्चे, ये डायग्राम आपको आनी चाहिए। और देखो क्या इसमें मेंशन है, कभी कभी क्या है, एंगल ऑफ ग्लास मेंशन करना चाहिए। ओके, सेकंड वाला एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ शो करना चाहिए, आई डैश। ओके, आई डैश एंगल ऑफ इंसिडेंस। इस डॉटेड पाथ को क्या लिखना चाहिए ताकि फुल मार्क्स मिले? एक्सपेक्टेड पाथ, एक्सपेक्टेड पाथ डायरेक्शन किसका? ऑफ रे ऑफ लाइट। इसको क्या मेंशन करना चाहिए? ग्लास स्लैब। अब मैं देखना चाहता हूं कौन बच्चा इसमें कमी निकालेगा डायग्राम। इसमें काफी सारी कमियां हैं, देखते हैं कौन बच्चा निकालता पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। पॉइंट है। शाबाश, इस पी और पी डैश को मेंशन नहीं करा गया, इस दोनों को लिखोगे पॉइंट ऑफ इंसिडेंस। इंसिडेंस एंगल ऑफ डिवोशन, और इसके डेल्टा को मेंशन नहीं करा गया, एंगल ऑफ डेविएशन लिखेंगे। और बताओ, एंगल एंगल ऑफ, एक मिनट ऑफ जो जो मैंने लिख दिया मान लो वो एंगल ऑफ ग्लांस है। एक ऐसी चीज है जो मैंने इसमें दिखाई नहीं है पर दिखानी चाहिए। ना बताओ, देखते हैं कौन सी क्लास जीतती है। इसमें एक खास कमी है, बताओ। वो आप बता नहीं पा रहे, जो बताएगी वो क्लास विनर। इस डायग्राम में अगर मैं वो चीज ना दिखाऊं तो पेपर में मार्क्स कटेंगे। सर, आपने सेकंड रिफ्लेक्शन में एक्सपेक्टेड पार्ट नहीं शो किया हुआ। एक बच्चा कह रहा है सर आपने सेकंड वाले पाथ में ये डॉटेड लाइन आपको पिंक वाली दिखानी चाहिए, ये भी एक कमी है। बिल्कुल सही, इसके बिना। और बताओ, एक कमी जो इतने बच्चे मिलके नहीं पकड़ सके बेटे, जो कि एक बड़ी कमी है, पता नहीं क्यों नहीं आपने पकड़ी। नॉर्मल के साथ 90 डिग्री मेंशन करना जरूरी है। नॉर्मल के साथ 90 डिग्री मेंशन करना जरूरी है। ये हमारा ग्लास स्लैब हो गया, रिफ्रैक्शन थ्रू ग्लास स्लैब। जिन बच्चों को ये समझ आ गया डायग्राम, शाबाश, प्लीज वे रेज योर राइट हैंड। इफ यू हैव अंडरस्टूड प्लीज रेज योर राइट हैंड, इफ नॉट प्लीज लेफ्ट हैंड। और जो दोनों हाथ नहीं खड़ा कर सकते वो प्लीज क्लास छोड़ दे। एक्सक्यूज डाउट सर? हाँ मी सर, जी, हाँ, डाउट डाउट लेटरल शिफ्ट को लेटरल डिस्प्लेसमेंट नहीं कहते? ना, लेटर शो। लेटरल कुछ बच्चे ने लेटरल डिस्प्लेसमेंट पढ़ लिया होगा, वो किसी और आर्टिकल में ये भी टर्म आती है, किसी और में आती है, मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता अभी। ओके, नहीं तो बच्चों को कंफ्यूजन हो जाए। इट इज नोन एज लेटरल शिफ्ट। बैठो बैठो। और कोई डाउट? मेंशन पार्डन, ये पिंक वाली रे जो है ये फर्स्ट रिफ्रैक्शन के लिए क्या है? रिफ्रैक्टेड रे। लेकिन सेकंड रिफ्रैक्शन के लिए क्या है? इंसिडेंट रे। पी डैश के लिए क्या है? इंसिडेंट रे। और पी पॉइंट के लिए ये पिंक वाली रे क्या है? रिफ्रैक्टेड रे। और कोई डाउट? याद रखना, इंसिडेंट रे ये वाला मिडल वाला पिंक रे और इमर्जेंट रे, ये तीनों सेम प्लेन में लाई करते हैं। और एक बात याद रखनी है, ध्यान से सुनना बच्चे, एंगल ऑफ इंसिडेंस किसके बराबर होता है बता सकते हो? देखें, चलो गुड क्वेश्चन,
दिस एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू सम स्पेशल एंगल, बताओ इनमें से कौन सा एंगल है? एंगल और एंगल इस टोटल जीत गया, शाबाश। ए एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू एंगल ऑफ इमर्जेंस, लेकिन इसकी एक कंडीशन है, ये वाला रेयरर मीडियम और ये वाला रेयरर मीडियम सेम होना चाहिए। इफ आर मीडियम इज इक्वल टू आर डैश मीडियम, तब अगर ऊपर एयर है नीचे भी एयर है, तब अगर ऊपर एयर है और नीचे वाटर है, तब ये आई और ई बराबर नहीं होंगे। अगर ग्लास स्लैब के अपर रेयरर मीडियम और लोअर मीडियम सेम हो तो आई और ई बराबर होगा। नॉट ये सारी बातें। आप सभी बच्चे ये फटाफट से असाइनमेंट उठा लो, फटाफट। देखो एक बार हमने क्या क्या पढ़ा, हमने ये डायग्राम देखी। हाँ जी जी हाँ देखो ये भी पढ़ा हमने, ये भी पढ़ा, ये भी पढ़ा। और ये जी चलो लेट्स डिस्कस द असाइनमेंट। क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट इज रिफ्रैक्शन? प्लीज पिक अप योर ऑप्शन। ए क्वेश्चन नंबर 1 का कह रहे हैं ए आप बेटे एक बात सुनो, इसको ए ऑप्शन हम करेंगे तो सही, लेकिन इसकी लैंग्वेज को करेक्ट करेंगे, इसमें बेंडिंग वर्ड को हटाकर डेविएशन कर दो। बेंडिंग तो ऐसे होती है, बेंडिंग ये बेंडिंग होती है, ओके। डेविएशन ऐसे होती है, ऐसे तो बेंडिंग हो रही थी या डेविएशन हो रही थी? डेविएशन हो रही, बेंडिंग वर्ड को हटा के डेविएशन करो। तो क्वेश्चन 1 का ए ऑप्शन, शाबाश। क्वेश्चन 2, व्हेन लाइट पासिस फ्रॉम एयर टू ग्लास इट बेंड्स ड्यू टू रिफ्रैक्शन, रिफ्रैक्शन सर। रिफ्रैक्शन। क्वेश्चन 2 का सी पार्ट। क्वेश्चन ऑफ लाइट प्रोपेगेट्स इन वन ट्रांसपेरेंट मीडियम एंटर्स अनदर ट्रांसपेरेंट मीडियम देन इट, बोलो। स्पीड डिपेंड ऑन ऑप्टिकल डेंसिटी ऑफ द मीडियम, डी। बिल्कुल सर, ऑप्टिकल डेंसिटी का मतलब कभी भी ये नहीं होता डेंसिटी इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम। ऑप्टिकल डेंसिटी का मतलब है जिसमें लाइट स्लो जाएगी वहां पर ऑप्टिकल डेंसिटी रेयरर मानी जाएगी, लेसर मानी जाएगी, ठीक है? बिल्कुल, ऑप्टिकल डेंसिटी अलग अलग होने की वजह से ऐसा होता है। तो कौन सी ऑप्शन सिलेक्ट करी मेरे बच्चों ने? ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 4 पे आओ। एंगल बिटवीन बिटवीन इंसिडेंट रे एंड नॉर्मल, बोलो। ए ए ए ऑप्शन, एंगल ऑफ इंसिडेंस। क्वेश्चन नंबर 5, क्वेश्चन 5, इफ लाइट एंटर्स इनटू द ग्लास मीडियम परपेंडिकुलर टू द सरफेस व्हाट हैपेंस इट्स टू पास। फाइव वाले क्वेश्चन पे स्टार लगा लो, बड़ी बार आता है पेपरों में। ध्यान से सुनो, अगर किसी रिफ्रेक्टिंग एज पे, ध्यान से सुनो बेटे, लाइट परपेंडिकुलरली आए यानी अलोंग दी नॉर्मल, तो वो लाइट कभी भी मुड़ती नहीं है, अपनी डायरेक्शन में पकड़ी रखती है। अगर कोई लाइट 90 डिग्री का एंगल थ्रो करके इंसिडेंट रे बने, कहां पर? रिफ्रेक्टिंग एज के ऊपर, नहीं है, वो सीधी स्ट्रेट लाइन में चले जाती है, चाहे रेरर से डेंसर में आए चाहे डेंसर से रेरर में जाए। ओके, तो क्या है फिफ्थ का, क्या ऑप्शन है? ए ए ऑप्शन, इट कंटिन्यूज इन द सेम स्ट्रेट लाइन। क्वेश्चन नंबर 6, क्वेश्चन 6, व्हेन ए रे ऑफ लाइट पासिस फ्रॉम वन रेरर मीडियम टू द डेंसर मीडियम, बोलो।
बी टूवर्ड्स नॉर्मल, बिल्कुल सही। क्वेश्चन 7 पे आओ। क्वेश्चन सेवन में कौन सी डायग्राम सही बता रही है? हेलो, ए क्वेश्चन 7 में कौन सी डायग्राम सही है? लास्ट ए वाली डायग्राम सही है क्योंकि वहां पानी से ग्लास में आ रही है, यानी रेरर से डेंसर में आ रही है, तो बेंड्स टुवर्ड्स नॉर्मल। ई ऑप्शन सही है इसमें। क्वेश्चन ए नंबर 8 में आओ। रे ऑफ लाइट पासिस फ्रॉम ग्लास टू एयर, द एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन विल बी। बी जब लाइट कांच से पानी में जाए तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन बड़ा हो जाता है। ठीक है बेटे, ध्यान से याद रखना। जब लाइट डेंसर से रेयरर में जाए तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन इंसिडेंस से बड़ा होता है, एंड वाइस वर्सा, अगर लाइट रेयरर से डेंसर में आए तो अपोजिट होता है। तो इसका मतलब हुआ लाइट एंटर फ्रॉम ग्लास टू मीडियम, दिस इज ग्रेटर, बी। लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 बेटे, ए रे ऑफ लाइट एंटर्स फ्रॉम मीडियम एक्स टू अनदर मीडियम वाई, नो रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट अकर्स इफ रे ऑफ लाइट हिट्स द मीडियम ऑफ वाइट एट एन एंगल, एट एन ए एंगल ऑफ, बेटे एंगल ऑफ इंसिडेंस लिखो यहां पर, एट एन एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू 0 डिग्री। ये देखो, अगर कोई लाइट परपेंडिकुलरली हिट करती है तो इंसिडेंट रे नॉर्मल के थ्रू ही आ गई है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस सिखाया क्या था टीचर ने, उसने बोला था कि नॉर्मल के साथ इंसिडेंट रे ने कितना एंगल बनाया, उसको एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं। लेकिन अगर रे ऑफ लाइट खुद ही नॉर्मल के थ्रू आ जाए, दोनों सेम स्ट्रेट लाइन में आ जाए, तो एंगल ऑफ इंसिडेंस 0 डिग्री हो जाएगा। तो इसका मतलब है 9th क्वेश्चन में ए ऑप्शन। लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 10। शाबाश, इन ए सारे एंगल्स का नाम मत बताया आपने क्वेश्चन नंबर 10 में। एंगल 1 को क्या बोलेंगे? इंसिडेंस एंगल 1, एंगल ऑफ इंसिडेंस। एंगल 2 को क्या बोलेंगे? एंगल रिफ्रैक्शन ऑफ रिफ्रैक्शन। एंगल 3 को क्या बोलेंगे? एंगल इमर्जेंस ऑफ इमर्जेंस। और 4th वाले डिस्टेंस को क्या बोलेंगे? 4th लेटरल वाले डिस्टेंस को शिफ्ट शिफ्ट, लेटरल शिफ्ट, LS। ओके, आगे सेकंड क्वेश्चन में देखो। व्हेन ए रे ऑफ लाइट पासिस ओब्लिकली फ्रॉम एयर टू ग्लास स्लैब, विच ऑफ द फॉलोइंग एंगल इज ग्रेटर? एंगल कहां से कहां आ गई है? एयर से स्लैब में, यानी रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में, तो कौन ऑफ सा एंगल बड़ा होगा? देखो, इसके अपोजिट कर दो बस। अगर रेयरर मीडियम से डेंसर में जाएगी लाइट, बिल्कुल इसके अपोजिट कर दो, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन छोटा होगा, एंगल ऑफ इंसिडेंस बड़ा। क्वेश्चन नंबर 11, 10th का थर्ड पार्ट। ए रे ऑफ लाइट पासिस थ्रू द ग्लास स्लैब, इट एंड इमर्जेस आउट, एंगल ऑफ इंसिडेंस इज 30 डिग्री, व्हाट इज एंगल ऑफ इमर्जेंस? 30 30, क्योंकि टीचर ने सिखाया था कौन, एंगल ऑफ इंसिडेंस एंगल ऑफ इमर्जेंस के बराबर होते हैं। क्वेश्चन नंबर 11, सॉरी कौन सा, 10th का सेकंड पार्ट, इसी का 4th पार्ट, थर्ड पार्ट हो गया सॉरी, 4th पार्ट। क्वेश्चन करते नंबर 10 का 4th पार्ट बेटे, ए फॉलिंग इज ट्रू फॉर द इमर्जेंट रे,
इट इज पैरेलल टू द इंसिडेंट रे, परपेंडिकुलर, ना ना, जो ओरिजिनल रास्ता था ना इंसिडेंट रे का, उसके पैरेलल ही था, तभी तो हमने लेटरल शिफ्ट निकाला, ए ऑप्शन। लेट्स मूव टू क्वेश्चन नंबर 11। रिफ्रैक्शन व्हेन डू यू पुट पेंसिल इन द ग्लास, इट अपीयर्स बेंट, कारण क्या है? रिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन। कौन सा ऑप्शन? सी ऑप्शन ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 12। सी ऑप्शन व्हाई डज ए फिश इन द पॉन्ड अपीयर्स टू द सरफेस देन इट इज एक्चुअली, इट इज द एन ड्यू टू रिफ्रैक्शन। मैं 12th वाले क्वेश्चन पे थोड़ी सी बात बताना चाहूंगा। अगर आप किसी कंटेनर में देखो बेटे, देखो ये मेरे पास ग्लास में पानी है, अगर मैं इसके ऊपर से यहां पर किसी चीज को देखूं तो वो ग्लास में उतनी डूबी हुई नहीं दिखती जितनी एक्चुअल में डूबी हुई है। ये मेरे पास एक कॉइन है, इस कॉइन को अगर मैं इस ग्लास में डिप करता हूं तो ऊपर से देखने पर ये उतना गहराई से नहीं दिखता जितना साइड से एक्चुअल में दिखता है। कभी भी आप नोट कर लेना घर में, तो कंपैरेटिवली ये कितना कम दिखता है। मान लो एक्चुअल डेप्थ है 15 सेंटीमीटर और आपको ऊपर से अंदाजा लग रहा है 12 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर कम दिखा। उस 3 सेंटीमीटर की लंबाई को टेक्निकली बोलते हैं नॉर्मल शिफ्ट। ये टर्म याद रखना, नॉर्मल शिफ्ट। तो ओके नॉर्मल शिफ्ट का कारण क्या होता है? रिफ्रैक्शन होता है। ओके अगला क्वेश्चन सर। नंबर 12 हो गया, 11 हो गया, 12 हो गया। असर्शन एंड रीजनिंग में आओ बेटे। व्हेन रेवोलाइट एंटर्स फ्रॉम वाटर टू एयर इट स्लोज डाउन एंड बेंड्स अवे फ्रॉम नॉर्मल। कैसे हो गई? ट्रू किसने बोला ये? जब लाइट पानी से एयर में जाती है तो स्लो होगी या फास्टर होगी? बेटे एयर रेयरर मीडियम है, रेयर मीडियम में लाइट फास्टर होती है। तो अजर्शन हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 13 में, अजर्शन हो गया रॉन्ग, क्योंकि लाइट तो फास्टर होती है एयर में। रिफ्रैक्शन अकर्स ड्यू टू स्पीड ऑफ लाइट इज ग्रेटर इन एयर देन वाटर। रीजन सही है इसका। क्वेश्चन नंबर 14, अजर्शन एंगल ऑफ इंसिडेंस इज इक्वल टू एंगल ऑफ इमर्जेंस व्हेन लाइट पासिस थ्रू द ग्लास स्लैब। बोलो ठीक है बेटे। अरिस्टोटल में एक बच्चा है जसलीन, अरिस्टोटल में, प्लीज कम ऑन द माइक जसलीन। जसलीन आपने बेटे 14 क्वेश्चन का रीजन बताना है, सही है या गलत है? सिंपल शिफ्ट सी ना हो, नॉर्मल शिफ्ट था बेटे, नॉर्मल शिफ्ट। जो ये कॉइन वाला मैंने बताया था ना आपको, वो वाली टर्म थी नॉर्मल शिफ्ट। जो ग्लास स्लैब में मैंने आपको टर्म बताया, डिस्टेंस बताया था, वो था लेटरल शिफ्ट। बेटे अरिस्टोटल में बच्चे सीरियस नहीं है बेटे, ये फर्स्ट क्लास फर्स्ट बेंच पे बच्चा जो बैठा है, व्हाट इज योर नेम करके, मैं और तरह का टीचर हूँ, ऐसे फोटो खींचता हूँ और जूम करके उसको कट करके प्रिंसिपल को भेज देता होता हूँ कि ये बच्चा नेक्स्ट पीरियड में मेरे बैठे ना क्लास। आई एम डिफरेंट काइंड ऑफ टीचर। एक्सक्यूज ओके एनी डाउट? हाँ बेटे, कोई बच्चा कह रहा है एक्सक्यूज मी सर, प्लीज आस्क अगेन। कौन कह रहा था? सर। अच्छा इसका बता रहे हो आप, द लाइट रे अंडरगोज रिफ्रैक्शन ट्वाइस इन द ग्लास स्लैब, फर्स्ट एट द ग्लास एयर ग्लास इंटरफेस देन ग्लास एयर इंटरफेस। बिल्कुल सही, लेकिन टेक्निकल वर्ड इंटरफेस नहीं है, रिफ्रैक्टिंग एज है, नोट कर लेना याद, रिफ्रैक्टिंग एज। तो 14th का ये रीजन सही है। क्वेश्चन नंबर 15, अजर्शन और रीजन देखते हैं। मैं पूछना चाहूंगा, देखो अरिस्टोटल के बच्चा कामयाब हुआ, अरविंदो में ये बच्चा आए मेरे पास, करमनदीप, करमनदीप प्लीज कम।
14 सर, इट इज ए ऑप्शन और बी ऑप्शन, बिकॉज़ बोथ आर ट्रू। में दोनों बातें सही तो हैं बेटे, बोथ आर। अच्छा करेक्ट एक्सप्लेनेशन में पूछ रहे हो तुम, तो लाइट रहेगा ट्वाइस फॉर दिस दिस एंगल ऑफ इंसिडेंस इक्वल टू एम। यस करेक्ट एक्सप्लेनेशन है ये, ए ऑप्शन। 14 में आप ए ऑप्शन पिक करो। 15th क्वेश्चन, रिफ्रैक्टेड रे इनसाइड द ग्लास स्लैब बेंड्स टुवर्ड द नॉर्मल, बेंड्स को काट के डेविएट करो पहले बच्चे। बोलो बेटे, बच्चे गुड़िया आप बताओगे मेरे को एक करमनदीप, 15th का अजर्शन सही है या गलत है? बिल्कुल सही, और आप इसका रीजन भी बताओ बेटे। स्पीड ऑफ लाइट इज ग्रेटर इन ग्लास देन इन एयर। फॉल्स, ग्लास तो डेंसर मीडियम है। ओके तो इस तरह से आपके पास ये असाइनमेंट डिस्कस हो गया। अब सारे बच्चे ध्यान से सुनो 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 सुनो, कॉपी बाद में बीच में डालना बेटे, पहले मेरी बात सुनो। अगर आपके लेक्चर में आज के कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गए प्लस असाइनमेंट आपको समझ आ गई, तो टीचर को आप दोनों हाथ इंडिकेट करके इंडिकेशन देंगे यस यू हैव अंडरस्टूड। वेरी गुड बेटा, मेरे को बड़ा अच्छा लगा कि सिर्फ अलेजेंड्रो में फर्स्ट बेंच को छोड़कर बाकी सबको समझ आया। वेरी नाइस वेरी नाइस वेरी नाइस। तो यहाँ पर आपने देखा कि एक, मेरे को लगता है मैंने आपको शायद पहली बार आपका लेक्चर लिया, सारी शक्लें मेरे लिए नई हैं, पर स्टिल आई विल प्रेज ऑल द स्टूडेंट्स कि टीचर का पहले ही दिन लेक्चर आपको सारा समझ आया। वेरी गुड, क्लैपिंग फ्रॉम माय साइड। लेकिन आज की क्लास में अगर मेरे से कोई विनर पूछे तो विनर आया है अलेजेंड्रो सेक्शन, दूसरे नंबर पर अरिस्टोटल था। लेकिन मैं नेक्स्ट टाइम चाहूंगा कि अगर कंपटीशन बीच बीच में टीचर कराता है तो फर्स्ट आना चाहिए अरविंदो। ओके तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय बाय।